Hello students, how are you? I hope you all are fit and fine. Today I start with chapter number 27, word power of your grammar textbook. See, you all know that a single word can be used in different sense. Okay, it can be adverb, it can be adjective, it can be synonym, it can be antonym. Okay, and there are so many words which are used for a group of words. So here we will learn some topics in which I will explain you one word for the group of words, then synonyms, then antonyms. Antonyms means opposite. Okay, you will learn opposite in antonyms. Then prefixes and suffixes. Okay, prefixes and suffixes, e and dis. Then some more prefixes you will learn, like bis, semi, mis, trans, non, post, anti, un, in, by. Okay, then suffixes also, then compound words and the correct words. Now let's start with one word for a group of words. Exercise one is, you have to write one word for the group of words which are given as questions. First one is, a person who wears and shows close to a possible buyers. Shows and wears, both the things are there. Only shows नहीं दिया है. अगर only shows दिया होता तो salesman या sales girl आता. Okay, but who wears, जो पहनते भी हैं, that person is called model. That person is called model. Okay, next one is, looks after a family, a house and family. Okay, house and family को कौन ध्यान देता है? Housewife. Okay, next one is, writes music. Who writes music? Composer. Okay, composer. Then builds houses. Houses कौन build करता है? Builder. Okay, builder. Then next one is, designs houses. See, houses को बनाना और houses को design करना, both are the different things. Okay, builds houses means builder, जो घर बनाता है. घर बनाने से पहले उसे design किया जाता है. Okay, before building the house, it should be designed. It is designed by an architect. Okay, architect. Then cures sick animals. Animals को कौन cure करता है? Vet. Okay, कौन करता है? Vet. V-E-T, vet. Then cooks in a hotel or restaurant. Cooks in a hotel or restaurant. So here answer is chef. Chef, C-H-E-F. Paints pictures. Pictures कौन paint करता है? Yes, artist, not painter. Artist, okay. Then builds roads, bridges, dams, etc. कौन करता है? Bridge, dam, सब कुछ design. Engineer. Then decides cases. Cases का solution कौन लाता है? Judge. Okay, judge. So these are one word for a group of words. Understood? Next thing, synonyms. Synonyms means similar words. What is the meaning of synonyms? Similar words. Okay, similar words, meanings. Underline the word which is not a synonym and does not match the rest.
Here, four words are given in each question and one word is different. It is same like find out the odd one. Okay. So, you have to underline the word which is not a synonym of rest of the three words. Understood? So, here, first question is curious, inquisitive, sensitive, praying. Curious, inquisitive and praying means the person who is interested in other people's affairs. Okay, दूसरे लोगों की चीज़ों में ज़्यादा कोई भी चीज़ है उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट रखता है, दैट इज़ कॉल्ड क्यूरियस, जानने की इच्छा रखता है. ओके, एंड सेंसिटिव है वो डिफरेंट है इनसे. सेंसिटिव मीन्स हैव मैनी इमोशंस. नेक्स्ट वन इज टू नंबर, बॉर्डर, मार्जिन, एज, सर्कल. बॉर्डर, मार्जिन, एज, सर्कल. हियर सर्कल इज डिफरेंट. वाई? बिकॉज बॉर्डर, मार्जिन एंड एज, यू नो वॉट इज एज. सी, दिस इज बॉर्डर. ओके, उसे एज भी कह सकते, बॉर्डर भी कह सकते, मार्जिन भी कह सकते, बट दिस इज सर्कल, सो इट इज डिफरेंट. अंडरस्टूड? नेक्स्ट वन, थर्ड नंबर, अट्रैक्ट, ऑफेंड, चार्म, फैसिनेट. अट्रैक्ट, यू ऑल नो द मीनिंग ऑफ अट्रैक्ट. अट्रैक्ट मीन्स टू पुल टूवर्ड्स, अपने आप खींच, किसी की तरफ एकदम खिंचाव होना. ओके, चार्म भी वही है, फैसिनेट भी वही है, एंड ऑफेंड है वो अलग है, सो अंडरलाइन ऑफेंड. फोर्थ नंबर, अटैम्प्ट, डिस्ट्रैक्ट, ट्राई, एंडेवर. अटैम्प्ट, डिस्ट्रैक्ट, ट्राई, एंडेवर, सारी चीज़ों का एक ही है मीनिंग, ट्राई करना, अटैम्प्ट करना, एंडेवर करना. ओके, बट डिस्ट्रैक्ट है वो अपोजिट है, सो अंडरलाइन डिस्ट्रैक्ट. फाइव नंबर, एक्सीलेंट, डिप्रेस्ड, डाउनकास्ट, डिजेक्टेड. रेस्ट ऑफ द थ्री वर्ड्स, डिप्रेस्ड, डाउनकास्ट, डिजेक्टेड, दिस थ्री वर्ड्स आर नेगेटिव वर्ड्स. डिजेक्टेड डिप्रेशन में होते हैं, डाउनकास्ट अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं, डिजेक्टेड यानी सबसे दूर रहते हैं. ओके, बट एक्सीलेंट इज डिफरेंट. ओके, सो अंडरलाइन एक्सीलेंट. सिक्स नंबर, डिले, हरी, लैग, लॉइटर. डिले, लैग एंड लॉइटर, उन सब का मीनिंग एक होता है कि किसी चीज़ को रुक रुक कर करना या उसे जब करना है तब ना करके बाद में करना. ओके, सो दैट इज़ कॉल्ड डिले. एंड हरी इज़ ऑपोजिट, हरी यानी फटाफट से, उतावल से. ओके, सेवन नंबर, फर्स्ट, फाइनल, अल्टीमेट, लास्ट. फाइनल, अल्टीमेट एंड लास्ट, दिस थ्री वर्ड्स मीन्स लास्ट वन, फाइनल वन, डिसाइड, ऑलरेडी डिसाइडेड. एंड फर्स्ट मीन्स ऑपोजिट ऑफ लास्ट. एट नंबर, रेबेलियन, रिवोल्यूशन, रिवॉल्ट, रिवेंज. रेबेलियन, रिवॉल्ट, रिवेंज, ये सारी चीज़ें हैं, ये नेगेटिव मीनिंग में जाती हैं. किसी भी गवर्नमेंट है, कोई भी रूल है, उसके अपोज में खड़े हो रहे हैं, तो वो रिबेलियन है, रिवॉल्ट है, रिवेंज है. और रिवोल्यूशन है वो एक ऐसी हम लोग उसके लिए एक्टिविटी है जो इन सबसे अलग है. ओके, रेवोल्यूशन है वो पॉजिटिव सेंस में, रेबेलियन, रिवॉल्ट एंड रिवेंज, दिज आर नेगेटिव, इन नेगेटिव सेंस. नाइन नंबर, लॉफुल, लीगल, इमोरल, लेजिटिमेट. लॉफुल, लीगल, लेजिटिमेट मीन्स रिलेटेड टू लॉ, एंड इमोरल इज क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम रेस्ट ऑफ द थ्री वर्ड्स. टेन नंबर, मेक, फॉर्म, शेप, सेम. मेक, फॉर्म, शेप, सेम. मेक, फॉर्म एंड शेप, दिस थ्री वर्ड्स आर सेम. कौन से फॉर्म में है, कौन से शेप में है, कौन सा मेक ओवर है. ओके, सो दिस थ्री वर्ड्स आर सेम, बट सेम इज डिफरेंट. ओके, सेम मीन्स वैसा ही. ओके, सो सेम इज डिफरेंट, अंडरलाइन सेम. इलेवन नंबर, रूथलेस, सिंपथी, कंपैशन, पिटी. सिंपथी, कंपैशन एंड पिटी, दिस थ्री वर्ड्स आर सेम, रूथलेस इज डिफरेंट. रूथलेस मीन्स किसी के भी प्रति लगाव ना होना. ओके, विदाउट एनी इमोशंस फॉर एनी बडी, विदाउट एनी सिंपथी फॉर एनी बडी. ओके, दैट इज कॉल्ड रूथलेस. ट्वेल्व नंबर, प्लान, डिजाइन, प्रोजेक्ट, प्लास्टिक. प्लान, डिजाइन एंड प्रोजेक्ट, दिस थ्री वर्ड्स आर सेम, प्लास्टिक इज डिफरेंट. थर्टीन नंबर, वीक, स्टाउट, टफ, स्टर्डी. स्टाउट, टफ एंड स्टर्डी, थ्री मीनिंग्स आर फॉर स्ट्रॉन्ग, एंड वीक इज ऑपोजिट ऑफ स्ट्रॉन्ग, सो अंडरलाइन वीक. फोर्टीन नंबर, स्टूपिड, डल,
dense, bright. Stupid, dull, dense. These three are same meanings and bright is different meaning. Then sufficient, meager, enough, adequate. Here sufficient, meager and enough, adequate. Here which is the different word? Meager. Meager means बहुत थोड़ा. Sufficient means जितना चाहिए उतना ही, enough भी उतना ही, adequate भी उतना ही. But meager means very little. Okay, बहुत कम. So underline meager. 16 number. Catch, throw, toss, hurl. Throw, toss and hurl. These three words are same. Catch is different. 17 number. Healthy, robust, hell, unwell. Here unwell is different. Healthy, robust, hell means healthy, good in health. 18 number. Agony, misery, distress, gaiety. Here what is different? Gaiety. Okay, gaiety is different. Then mirth, laughter, glee, sober. Mirth, laughter, glee. These three words shows the joy bata rahe, amusement bata rahe. And sober means serious. Okay, so sober is different. 20 number. Impel, force, spur, obstruct. Here impel, force and spur, three words meaning to drive, to force. किसी को कोई चीज़ करने के लिए force करना, उसे encourage करना. But obstruct is in negative meaning and it means to hinder, यानी कि किसी के काम में बाधा खड़ी करना, that is called hinder, obstruct. Okay, so underline obstruct. Now next thing is antonyms. Antonyms means opposites. What is the antonym? Antonym means opposites. Okay, opposites. Now start. First one is dull. Give two antonyms. We have to write two antonyms. Dull. Dull means जिसकी कोई चमक नहीं है और बहुत ही बुझा बुझा सा है, that is called dull. So what is the meaning, what is the opposite word for dull? Bright, shiny. Okay, two number. Bold, coward, timid. Coward means, bold means बहादुर, coward means डरपोक, शांत. Timid means शांत, किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं होना. Then strict you all know. Strict means following the rules very properly and make others to follow the rules. Okay, strict. And what is the opposite of strict? Lenient, mild, yani ki let go karna. Okay, lenient, kisi ko bhi itna strict nahi rehna, lenient. And opposite of end is beginning or start. Physical means related to the body. So what is the opposite? Mental, spiritual. Opposite uska kya hoga? Mental related to mind, spiritual related to the spirit. Then next, inferior. Inferior matlab ki bahut neecha. Okay, kisi bhi cheez se usse lower. Now what is the opposite? Superior, exterior. Okay, seven number, friendship. Opposite of friendship is enmity. Friendship means dosti and enmity means dushmani. Understood? Friendship. Friendship means dosti. Enmity means dushmani, hostility, same, dushmani. Okay. Eight number, condemned. Condemned means किसी की बुराई करना. Okay. Applauded and praise, यानी कि किसी की अच्छी अच्छी बातें बताना, that is called praise or applauded. Ninth number, accept. Opposite is reject, repulse. And 10 number, above. Above means ऊपर. Opposite of above is below, beneath. Exercise 4. Here some verbs are given as synonyms under the heading encourage and discourage. Okay, these words are the synonyms of encourage or discourage. You have to find out the synonyms for encourage and discourage and differentiate both the things. How you will write this exercise? You will write in this way. Write here encourage. And here you will write discourage.
ओके. एंड फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट वर्ड इज डिसहार्टन, इट विल कम इन द टाइटल अंडर डिसकरेज, डिसहार्टन. ओके, सो मेनी वर्ड्स आर देयर एज द सिनोनिम्स फॉर एनकरेज एंड डिसकरेज. सो डिसहार्टन विल अंडर द हेडिंग डिसकरेज. यू विल राइट इन दिस वे. देन सेकेंड वन इज चेक, चेक इज ऑल्सो अंडर डिसकरेज. देन परसुएड, परसुएड मतलब समझाना, मतलब एनकरेज. ओके, देन इंड्यूस, इंड्यूस ऑल्सो एनकरेज, इनसाइट ऑल्सो एनकरेज, कॉक्स ऑल्सो एनकरेज. डिस डिटर मीन्स किसी को किसी चीज़ से अलग करना, तो डिसकरेज. कैजुअल मीन्स एनकरेज, डिसअप्रूव डिसकरेज, एंड क्रिटिसाइज डिसकरेज. ओके, इन दिस वे यू हैव टू राइट. देन एड, वी कैन मेक opposites, synonyms, we can make antonyms by adding prefixes or suffixes. So here some of the prefixes are given. Prefixes means the words, the letters used before the word. Okay, कोई group of word है, कोई group of letters है जो कोई verb के पहले use होता है, that is called prefix. So some prefixes are given. Which prefixes are given? Miss, anti, by, dis, non, post, in, semi, trans, un. Okay, here you have to use this prefixes in exercise 5. Now let's start exercise 5. The base word is advantage. You can make a new word by adding the prefix dis. Which prefix is appropriate for advantage? Dis. So the new word will be disadvantage. The new word will be disadvantage. Then final, base word is final. What is the prefix? Semi. So the new word is semi. Okay, semi. Then third one is understood. Understood. What is the meaning? What is the new word? And prefix miss. Okay, so the new word will be misunderstood. Misunderstood. Then next one is Yamuna. Yamuna is name of a place, a river. Okay, ek place ki tarah, river ki tarah use wahan par diya hai. Here we can add trans. Trans means beyond, across. Okay, across. So here trans Yamuna. Next one is top. Then we can add non, non-stop. Dated, here you have to add D after date. Okay, so post-dated. Post-dated means jo date hai uske baad. For example, agar main 26 ki baat karu to it is post-dated. And अगर मैं 24 की बात करूँ, टुडे इज़ 25, अगर मैं पहले की 24 की बात करूँ तो दैट इज़ कॉल्ड प्री डेटेड. ओके, एंड पोस्ट मीन्स बाद वाला, डेट के बाद वाला. सो पोस्ट डेटेड ऐसा बोलते हैं ना, उनका चेक बाउंस हो गया क्योंकि पोस्ट डेटेड दिया था उन्होंने. ओके, देन इंडियन, एंटी इंडियन, कवर, अनकवर, डेफिनेट, इनडेफिनेट, एंड वीकली, बाई वीकली. बाई मीन्स ट्वाइस, ट्राई मीन्स थ्राइस. ओके, इस तरह से क्वार्टरली मीन्स फोर टाइम्स. ओके, सो योर यू विल राइट इन दिस वे इन टेक्स्ट बुक ओनली. देन इन एक्सरसाइज 6 यू हैव टू फॉर्म न्यू वर्ड्स बाय एडिंग द प्रीफिक्स डिस और मिस. द फर्स्ट वन इज डूइंग, मिस डूइंग. सेकेंड वन इज कनेक्ट, डिसकनेक्ट. कनेक्ट होना, डिसकनेक्ट होना. कंटिन्यू, डिसकंटिन्यू. अपोजिट हो जा रहे हैं सब लोग. ओके, डायरेक्ट, मिस डायरेक्ट. फॉर्चून, मिस फॉर्चून. कम्फर्ट, डिसकम्फर्ट. अरेंज, डिसअरेंज. बिलीव, डिसबिलीव. डिड, मिसडीड. ऑर्डर, डिसऑर्डर. ओके, नाउ सफिक्सेस. सफिक्सेस आर एडेड आफ्टर द वर्ब, बेस वर्ब, वर्ड. For example, the base word is confer. So, which suffix? These are the list. This is the list of suffixes. You have to this list
टू मेक द न्यू वर्ड कन्फर, तो कॉन्फ्रेंस वी विल एड ई एन सी ई एंड द न्यू वर्ड विल बी कॉन्फ्रेंस. नोटिस वी विल एड ए बी एल ई एंड इट विल बी नोटिसेबल, जिसे नोटिस किया जाता है. रिड्यूस यर यू कैन एड ई डी ऑल्सो आई एन जी ऑल्सो. रिड्यूस्ड भी यूज होता है, रिड्यूसिंग भी यूज होता है. ओके, रिड्यूसिंग नाउन हो गया और रिड्यूस्ड हम लोग अगर बनाते हैं तो वो एडजेक्टिव हो गया. यर नॉट सच अ टाइटल इज गिवन दैट वी हैव टू मेड एडजेक्टिव और एडवर्ब, सो वी कैन मेक एनीथिंग. गवर्नमेंट गवर्नमेंट. लेजीनेस लेजीनेस. यर यू हैव टू राइट द स्पेलिंग एल ए जेड आई एन ई डबल एस. इफ यू विल राइट एल ए जेड वाई एन ई डबल एस देन इट इज़ रॉन्ग. ओके, सो दिस स्पेलिंग इज करेक्ट. यू हैव टू राइट आई देन कंबाइन. सो ई डी विल बी यूज बट ई इज गिवन, सो ओनली यूज डी. चाइल्ड वी विल एड लेस एंड बिकम्स चाइल्ड लेस. एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर. यर वी विल स्किप आर एंड राइट मेंट एम्प्लॉयमेंट. हार्म लेस हार्मलेस. इमिग्रेंट इमिग्रेशन. ओके, डिप्रेस डिप्रेशन एंड एडुकेट एजुकेशन. ओके, इन दिस वे यू हैव टू राइट. नाउ एक्सरसाइज एट, यू हैव टू मैच कंपाउंड वर्ड्स. यू हैव टू मेक कंपाउंड वर्ड्स बाय मेकिंग मैचिंग द वर्ड्स इन कॉलम ए एंड बी. मीन्स आफ्टर मैचिंग यू विल गेट द कंपाउंड वर्ड्स. कंपाउंड वर्ड्स पता है ना, दो अलग अलग चीज़ों के नेम हैं, वो एक दूसरे के साथ कनेक्ट होकर एक नया अलग मीनिंग वाला वर्ड बनाते हैं, दैट इज कॉल्ड कंपाउंड वर्ड. ओके, द फर्स्ट वन इज होल. वट इज द आंसर ऑफ होल? सम. होल सम. सेकेंड वन इज टॉर्च. वट विल बी द वर्ड? बैरर. टॉर्च बैरर यानी कि पथ दर्शक मार्गदर्शक. ओके, ऐसा भी कह सकते हैं एक इंसान जिसके हाथ में टॉर्च है, दैट पर्सन इज ऑल्सो कॉल्ड टॉर्च बैरर. थ्री नंबर हैंड लूम. हैंड लूम. ओके, हैंड अलग है, लूम अलग है, दोनों का मीनिंग अलग अलग है. हैंड मीन्स द बॉडी पार्ट एंड लूम है जहाँ पर ये कपड़े बनते हैं. ओके, पर बट ये टू डिफरेंट वर्ड्स है, उसे कनेक्ट कर दिया तो तीसरा नया वर्ड बन गया, दैट्स वाई हैंडलूम इज कंपाउंड वर्ड. देन फोर नंबर इज पास. पोर्ट. पास मीन्स कहीं से पास होना. पोर्ट यानी जो बंदरगाह होती है ना, पर ये दोनों वर्ड इकट्ठा हो गए पासपोर्ट, तो एक डॉक्यूमेंट हो गया. ओके, इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट इफ़ यू वॉन्ट टू ट्रैवल इन यू. इफ़ यू वॉन्ट टू ट्रैवल अदर कंट्रीज देन यू शुड हैव द पासपोर्ट. देन फाइव नंबर विथ. देन वॉट इज द आंसर ऑफ विथ? होल्ड. विदहोल्ड. विदहोल्ड मतलब कि कहीं से रिफ्यूज टू गिव, किसी को देने से मना कर देना. ओके, सिक्स नंबर बैक यार्ड. बैक यानी पीछे, यार्ड मीन्स जगह. ओके, बैक यार्ड दोनों इकट्ठा हो गया तो हमारे घर के पीछे की जो जगह होती है ना, एक टिपिकल जिसको वाड़ो बोलते हैं गुजराती में. ओके, दैट इज कॉल्ड बैक यार्ड. देन वाटर प्रूफ. ओके, वाटर अलग है, प्रूफ अलग है, लेकिन दोनों कनेक्ट हो जाते तो न्यू थर्ड वर्ड इज क्रिएटेड, वाटर प्रूफ. एट नंबर पिक. पिक यानी उठाना, पॉकेट यानी पॉकेट. पिक पॉकेट हो जाता है उसके लिए कौन सा वर्ड बन जाता है? पिक पॉकेट मीन्स जो ये चोर होते हैं ना, जो पॉकेट मारते हैं, वो लोग कहलाते हैं पिक पॉकेटर्स. नाइन नंबर ईयर. ईयर इज ऑल्सो बॉडी पार्ट. ड्रम इज अ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बट बोथ द वर्ड्स दे जॉइन टुगेदर एंड फॉर्म द न्यू वर्ड ईयर ड्रम. जो कान का पर्दा होता है ना, ईयर ड्रम. ओके, टेन नंबर टाइप एंड द आंसर इज राइटर. टाइप राइटर. नाउ सम वर्ड्स आर यूज्ड, द प्रोनंसिएशन इज सेम बट द मीनिंग्स एंड द स्पेलिंग आर डिफरेंट. ओके, सो लेट्स सी कैनवास. आई विल एक्सप्लेन यू द मीनिंग्स ऑफ द वर्ड्स देन वी विल स्टार्ट दिस एक्सरसाइज. कैनवास मीन्स टू गेट द वोट्स. टू गेट द वोट्स. मीटर्स. दिस मीटर्स इज द यूनिट ऑफ लेंथ.
लिटर यानी कचरा, साइट है मतलब कि गाना यानी कि बताना, ओके। देन दिस मीटर, तो जो मीटर होते हैं ना, आप लोगों ने देखा होगा व्हीकल्स में जो मीटर होते हैं जिसमें वो घूमता है कांटा, ओके, दैट इज़ कॉल्ड मीटर। देन लीटर, लीटर है ये यूनिट है उसका, जो लिक्विड चीज़ें होती है उसका यूनिट है लीटर। साइट है वो एक प्लेस है, साइट इस साइड पे जाना, उस साइड पे जाना है, ओके, पाथ। देन कास्ट, CAST, कास्ट यानी जो कोई भी मूवी या फिल्म होती है ना उसमें जो स्टार कास्ट बोलते हैं ना, दैट इज़ कॉल्ड कास्ट। देन कास्ट, ये अगेन ये कास्ट मीन्स जो रिलीजन होते हैं आपकी कौन सी कास्ट है, ओके, दैट इज़ कॉल्ड कास्ट। एंड दिस कैनवास है वो तो एक मटीरियल है जो क्लोथ जैसा होता है, ओके। सो लेट्स स्टार्ट। एवरी टैक्सी हैज़ अ मीटर विच रिकॉर्ड्स द डिस्टेंस ट्रैवल्ड, ओके, मीटर। शूज़ मेड ऑफ कैनवास आर नॉट वेरी ड्यूरेबल, CANVAS। सक्सेस ऑफ योर बिजनेस डिपेंड्स ऑन द साइट यू हैव चूजन फॉर इट, साइट। ही डिड नॉट अनाउंस द कास्ट ऑफ दिस फिल्म, यानी कि इस फिल्म के उसने जो कलाकार हैं, जो एक्टर एक्ट्रेसेस हैं, वो नहीं अनाउंस किए हैं, सो दैट इज़ कॉल्ड कास्ट। द ब्यूटिफुल ग्रास वॉज कवर्ड विथ डैश लेफ्ट बिहाइंड आफ्टर अ पार्टी, ओके, लिटर मीन्स कचरा, पार्टी के बाद कचरे से वो ग्रास है वो कवर हो गया। अब अ कॉन्स्टिट्यूशन डज नॉट अलाउ एनी डिस्क्रिमिनेशन ऑन ग्राउंड ऑफ फेथ और कास्ट, कास्ट मीन्स वही जाति, धर्म। 7 नंबर, आई कैनॉट वेयर अ सारी विच इज लेस देन 6 meters, अगेन द यूनिट ऑफ लेंथ, ओके, मीटर्स। यू ही कूड डैश मैनी एग्जाम्पल्स टू सपोर्ट हीज आर्ग्यूमेंट, आर्ग्यूमेंट अपनी सपोर्ट करने के लिए बहुत एग्जाम्पल्स दे सकता है, ओके, साइट, हम लोग रिसाइट द पोएम उसमें CITE यूज़ करते हैं ना। 9 नंबर, शी हैज़ वर्कड हार्ड टू कैनवास वॉर्ड्स फॉर हर फेवरेट पोलिटिकल पार्टी, कैनवास मीन्स टू अचीव, खींचना अपनी तरफ, वोट्स अपनी तरफ खींचने के लिए। सो सी द डिफरेंस, कैनवास डबल एस है और ऊपर कैनवास है, मीटर में METER है और METRE है, कास्ट में CAST है और CASTE है, ओके, साइट में SITE है, CITE भी है, लीटर में LITRE है, LITER भी है, ओके। सो नाउ यू हैव द आइडिया अबाउट द इम्पॉर्टेंस ऑफ स्पेलिंग, अगर स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है ना तो चेंज हो जाते हैं मीनिंग्स, ओके। सो स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं करनी है आपको, मीनिंग्स चेंज हो जाते हैं। मीटर की स्पेलिंग में खास सबको मिस्टेक्स होती हैं, मीटर की स्पेलिंग में आप हम लोग कन्फ्यूज रहते हैं ना, METER लिखेंगे कि METRE लिखेंगे, ओके। वेर एवर वी आर टॉकिंग अबाउट द यूनिट ऑफ लेंथ वी विल राइट METRE, एंड इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द इंस्ट्रूमेंट टू मेजर डिस्टेंस और टेम्परेचर देन वी विल राइट METER, ओके। देन लास्ट वन, आई बाय अ डैश ऑफ मिल्क एवरी डे, लीटर, LITRE, नॉट TER और नॉट LITER, इट इज़ रॉन्ग, ओके। द करेक्ट स्पेलिंग ऑफ यूनिट ऑफ वॉल्यूम इज LITRE, ओके। आई होप यू अंडरस्टूड दिस होल चैप्टर, नाउ this chapter is important for your exams, so learn it properly and try to find out other words, don't depend on these words only, try to find out other words, try to notice the words which you come across, okay, so you will be able to understand the meanings. जहाँ जहाँ पर ऐसी चीज़ें आती हैं ना कि spellings, pronunciation same है, स्पेलिंग अलग है, मीनिंग्स अलग हैं, ऐसी चीज़ों की अपनी एक डायरी बनाओ जिसमें ऐसे वर्ड्स लिखो, ओके। इन प्रीवियस लेक्चर ऑल्सो आई टोल्ड यू कि यू हैव टू राइट द वर्ड, देन ट्राई टू राइट द एडवर्ब, एडजेक्टिव, नाउन, वर्ब, फॉर्म ऑफ द वर्ड, देन योर वोकेबुलरी विच बी विल बी रिच, ओके। सो यू हैव टू कम्प्लीट दिस एक्सरसाइज इन टेक्स्ट बुक ओनली, नो नीड टू राइट इन नोटबुक, all the exercises you will write in textbook,
Then exercise 4, you will write in the same way that I have written. Okay, dis, dis, and, dis. In this form you will write. Dis means discourage and means encourage. In this way you will write 4th exercise in textbook only. No need to write any exercise of this chapter in notebook. Okay, I hope you understood all the things and try to learn the things which are given. It is important from the exam point of view, so learn the things properly. We will meet in next lecture. Till then, bye.